सो फ्रेंड्स, वेलकम टू एडी स्टार क्लासेस। आज है 6 अप्रैल 2020 और 6 अप्रैल 2020 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में मैं आपको क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताऊंगा, तो आप हमारा ये वीडियो पूरा देखिएगा। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का जवाब आप नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल एडी स्टार क्लास को सब्सक्राइब कीजिए। आपके पास जो भी एजुकेशनल ग्रुप हैं, आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर का सेशन और देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये कब मनाया गया है? 5 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, 5 अप्रैल। अब बात आई है राष्ट्रीय समुद्री दिवस की। अब राष्ट्रीय समुद्री दिवस ये मनाया क्यों जाता है? तो 100 साल पहले 1919 में नेविगेशन इतिहास बनाया गया था। ये इतिहास इसलिए बनाया गया था क्योंकि SS सियोल्टी द सिंधिया स्टीम नेविगेशन कंपनी लिमिटेड के पहले जहाज़ ने यूनाइटेड किंगडम की यात्रा की थी। अब बात करते हैं 2020 के राष्ट्रीय समुद्री दिवस की। तो ये 56वां संस्करण है और इसका विषय है इंडियन ओशियन एंड ओशियन ऑफ अपॉर्चुनिटी। क्या है इसका विषय? इंडियन ओशियन एंड ओशियन ऑफ अपॉर्चुनिटी। आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। अब केंद्रीय जहाजरानी मंत्री, आपको याद रखना है कि वर्तमान समय के हमारे केंद्रीय जहाजरानी मंत्री हैं मनसुख एल मंडाविया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सनराइज मिशन की घोषणा किसने की है? सनराइज मिशन, हाल ही में सनराइज मिशन की घोषणा हुई है और इसकी घोषणा नासा ने की है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, नासा। सूर्य के अंदर ऊर्जा का उत्पादन कैसे होता है, यानी प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी सूर्य के अंदर कैसे होती है, इसका पता लाने के लिए सनराइज मिशन की घोषणा नासा के द्वारा की गई है। अब सनराइज की बात आती है, आपको सनराइज का फुल फॉर्म याद रखना है। सनराइज का फुल फॉर्म होता है सन रेडियो इंटरफेरोमीटर स्पेस एक्सपेरिमेंट। दोबारा मैं आपको बता दे रहा हूँ, सन रेडियो इंटरफेरोमीटर स्पेस एक्सपेरिमेंट। अब बात आई है नासा की। नासा यानी नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। नासा की स्थापना 1958 में की गई थी। नासा का हेडक्वार्टर वाशिंगटन DC में है और नासा के वर्तमान समय के एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रेडस्टिंग। इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, अमेजन ने किन कंपनियों के साथ मिलकर कोविड-19 से निपटने के लिए हम साथ साथ नामक पहल की शुरुआत की है? अभी अमेजन ने बिग बास्केट, ग्रोफर्स और मेडलाइफ इन तीनों कंपनियों के साथ मिलकर कोविड-19 से निपटने के लिए हैशटैग हम एक साथ हैं नामक पहल की शुरुआत की है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही है, उपरोक्त सभी। ठीक है। भारत में अमेजन, बिग बास्केट, ग्रोफर्स और मिडलाइफ कंपनियों ने ऐसे समय में एकजुटता दिखाई है जब देश मुश्किल समय से गुजर रहा है। ये सभी ई-कॉमर्स कंपनियां इस मुश्किल समय में एक साथ मिलकर लोगों की ज़रूरत पूरा करने के लिए तत्पर हैं और इसीलिए इन चारों ने एक साथ एक समझौते पे मंजूरी प्रदान की है। अब बात आई है अमेजन की। अमेजन की स्थापना 1994 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन DC में है और अमेजन के प्रेजेंट टाइम के संस्थापक हैं जेफ बेजोस। आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर के एम्स को 10,000 पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट प्रदान की गई है? अभी हाल ही में रायपुर के एम्स को 10,000 पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट प्रदान की गई है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, रायपुर। कोविड-19 के मरीजों के लिए छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस को 10,000 पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट प्रदान की गई है। ये किट जो कोविड-19 के मरीज़ हैं, जो कोरोना वायरस से ग्रसित पेशेंट हैं, उनके इलाज के लिए उन्हें प्रदान की गई है।
अब बात आई है छत्तीसगढ़ की। तो छत्तीसगढ़ की स्थापना 1 नवंबर 2000 को हुई थी। छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है और छत्तीसगढ़ के वर्तमान समय के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं। प्रेजेंट टाइम के छत्तीसगढ़ के गवर्नर अनुसुईया उइके हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के चलते किस देश ने अपने 5000 से ज़्यादा कैदी को रिहा करने का निर्णय लिया है? अभी कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के बीच मोरक्को के राजा मोहम्मद VI ने अपने 5000 से ज़्यादा कैदियों को रिहा करने का निर्णय लिया है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, मोरक्को। मोरक्को के राजा मोहम्मद VI ने 5600 प्लस कैदियों को रिहा करने का निर्णय लिया है। इस उत्तरी अफ्रीकी देश में अब तक 919 मामले सामने आ चुके हैं, इसीलिए वहाँ के राजा मोहम्मद VI ने अपने कैदियों को रिहा करने का निर्णय लिया है, जिससे कोविड-19 को रोका जा सके। अब बात आई है मोरक्को की। मोरक्को की कैपिटल है रबात। मोरक्को के प्रेजेंट टाइम की वहाँ की करेंसी है मोरक्कन दिरहम। ठीक है, मोरक्कन दिरहम। और मोरक्को के वर्तमान समय के प्राइम मिनिस्टर हैं सद इदाइन इल ओथमानी। कौन है? सद इदाइन इल ओथमानी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में न्यायमूर्ति राजेश ओसवाल को किस राज्य के हाईकोर्ट का नया न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? अभी न्यायमूर्ति राजेश ओसवाल को जम्मू कश्मीर राज्य के हाईकोर्ट का नया न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है। ठीक है, अब बात आई है, सबसे पहले मैं आपको जम्मू कश्मीर से जुड़े कुछ फैक्ट के बारे में बताऊंगा। उससे पहले जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट के नए न्यायाधीश राजेश ओसवाल नियुक्त किए गए हैं। बात जम्मू कश्मीर की आई है। जम्मू कश्मीर पहले एक राज्य था, अब ये यूनियन टेरिटोरी यानी केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसको दर्जा प्रदान किया गया है। यहाँ के यानी जम्मू कश्मीर के वर्तमान समय के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। वर्तमान समय के जम्मू कश्मीर के निर्वाचन अधिकारी हैं रितेश कुमार। अभी हाल में जम्मू कश्मीर में पहला खेलो इंडिया विंटर गेम्स आयोजित किया गया था और जम्मू कश्मीर राज्य ने हाल ही में छात्र स्वास्थ्य कार्ड योजना भी लॉन्च किया है। आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस क्रिकेटर ने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है? आपके पास 4 ऑप्शन है। अभी हाल ही में डैनियल फिलिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही है, डैनियल फिलिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है और ये न्यूजीलैंड के हैं। ये 34 वर्ष के हैं। ठीक है, इन्होंने अपनी पूरी लाइफ में 24 टेस्ट, 20 ODI यानी 20 वनडे इंटरनेशनल और 5 T20 इंटरनेशनल मैच खेले हैं। बात आई है न्यूजीलैंड की। तो न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की करेंसी है डॉलर। आपको इतना जानकारी न्यूजीलैंड से मिलती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ और देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने डोर स्टेप पेंशन वितरण योजना की शुरुआत की है? हाल ही में आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने डोर स्टेप पेंशन वितरण करने की योजना की शुरुआत की है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने वरिष्ठ नागरिकों को घर पर पेंशन पहुंचाना शुरू किया है और इसी घर पर पेंशन पहुंचाने की योजना को डोर स्टेप पेंशन वितरण योजना नाम दिया गया है। अब बात आई है आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश के बारे में मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन देता हूं। आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती है। आंध्र प्रदेश के वर्तमान समय के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी हैं और आंध्र प्रदेश की वर्तमान समय की गवर्नर विश्वभूषण हरिचंद्रन हैं। आंध्र प्रदेश से जुड़े 2 नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क। श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क आंध्र प्रदेश का सबसे इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। दूसरा इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है पापी कोंडा।
पापीकोंडा नेशनल पार्क, ये आंध्र प्रदेश का दूसरा इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क है। अभी आंध्र प्रदेश की एंटी करप्शन हेल्पलाइन की ब्रांड एम्बेसडर पीवी सिंधु को नियुक्त किया गया है। आपको इतना याद रखना है। बढ़ते हैं, कल मैंने आपसे क्वेश्चन किया था, सरकार ने कोविड-19 को ट्रैक करने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है। अभी हाल में सरकार ने कोविड-19 को ट्रैक करने के लिए आरोग्य सेतु नामक एक ऐप लॉन्च किया था। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है। लगभग बच्चों ने इसका सही आंसर दिया और मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसके बारे में जितनी उनके पास जानकारी अवेलेबल थी उन्होंने उन सारी जानकारी को नीचे कमेंट बॉक्स में शेयर किया है। मैं आपसे एक बार फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन से जुड़ी जितनी भी जानकारी पता हो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए, जिससे कि आपका रिवीजन हो सके। अगर आप इस तरीके से चेन बना के क्वेश्चंस के आंसर को रिवाइज करेंगे या फिर उसे रिमेंबर करेंगे तो आपके माइंड में चीज़ें स्टोर बहुत जल्दी होगी। जैसे कि जब आपके सामने वो सेम क्वेश्चन आएगा और आपके पास 4 ऑप्शन आएंगे तो आपको क्वेश्चन चूज़ करने में और ऑप्शन पे टिक करने में देरी नहीं लगेगी। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ किसी स्टेट के बारे में आता है तो मैं आपको वहाँ की कैपिटल, उस देश के सीएम और गवर्नर के बारे में ज़रूर बताता हूँ। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क के बारे में आपसे बताता हूँ और जो चीज़ें वहाँ की इंपॉर्टेंट फैक्ट होती है उनके बारे में मैं आपसे बताता हूँ। इस तरीके से आपको भी एक चेन बना के एक लिंक करके चीज़ों को याद रखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल एडी स्टार क्लास को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोविड-19 की वजह से एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया गया, ये सब हम सब जानते हैं। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप घर में रहिए, सेफ रहिए और अपने एग्ज़ाम को वेल प्रिपेयर कीजिए। देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक ऑनलाइन सांस्कृतिक प्रतियोगिता मो प्रतिभा की शुरुआत की है। आपके पास 4 ऑप्शन हैं, असम, उड़ीसा, तमिलनाडु और मेघालय। आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके पास क्वेश्चन से जुड़ी जो भी जानकारी हो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज के लिए इतना। जय हिंद।